सोलापुरातील जुन्या विडी घरकुलेतून एका रुग्णाला दवाखान्याला घेऊन जाताना अक्कलपोट रोडवरील महालक्ष्मी मंदिरजवळ रिक्षाचालकाला अडवून एका पोलीस कर्मचाऱ्याने फायबर काठीने तोंडावर मारून जखमी केल्याची धक्कादायक घटना घडली आहे रिक्षाचालक अयान खाजा हुसेन नसेल दी गोवर्ष एकोणीस याच्या कानाखाली मार लागल्याने तो उपचारासाठी सोलापुरातील शासकीय रुग्णालय अर्थात सिव्हिल हॉस्पिटल येथे दाखल झाला आहे जखमी आयान याच्या म्हणण्यानुसार तो जुना विडी घरकुल येथून रुग्णाला घेऊन निघाला असता महालक्ष्मी मंदिर येथे ट्रॅफिक पोलिसांनी अडवले मात्र यावेळी एक इसम इनिकॉन गाडीवर येऊन तू पोलिसाचा व्हिडिओ काढतो का म्हणत आयान, आयान, आयान न यास फायबर काटीने मारहाण करून शिरिगाळ केली आयान याच्या म्हणण्यानुसार तो पोलीस असून त्याचा नाव इंगळ्या असल्याचं आयान पत्रकाराशी बोलताना अंदाज वर्तवलंय मेरा नाम आयन खाज हुसैन शेरदी है मैं जूना पीढ़ी घरकुल्छी सोलापुर रुगनाल का भाड़ा लेकर जा रहा था लक्ष्मी मंदिर पास मेरे को ट्रॉफिक वाला साइड में ले बोला फिर मैं गाड़ी साइड में लिया तो मैं उसके साथ बात कर रहा था वो मेरी गाड़ी को साइड दे रहा था पेशेंट है बोलने के बाद मैं जा रहा था आगे तो उतने में एक उसकी गाड़ी को लकड़ी थी और लाल कलर की यूनिकॉर्न थी वो कौन था मेरे को मालूम नहीं लेकिन उतर को मेरे को मारे तू पुलिस के साथ पुलिस का वीडियो करता क्या तू इतना बड़ा हुआ क्या को मेरे को गाला दिया और मेरे मुंह को मारे लाए मैं सिविल हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट के लिए आया हूँ और मुझे इस बात का नहीं है से मारे, तो मारे वजह क्या भी नहीं मालूम जा रहा था उसके रास्ते से।, से। जा रहा था गाड़ी बीच में रुका के आके अड़ा के मे को मारा है मारने वाला जो पुलिस अधिकारी था पुलिस अधिकारी था मुझे ऐसा लगता है कर्मचारी था उसका वीडियो भी है मेरे पास मार तो मार लगे थी तो। उसका लगे तो उसका अभी। मेरे को मुंह को लगे कनपटी को लगेला और कान को लगेला जख्म मेला उसका नाम मालूम पड़ा की वो इंगड़े था उसका नाम इंगड़े इंगड़े साहेब जेर, इधर जेल रोड में कॉन्स्टेबल के तौर पर आए करके मालूम पड़ा अभी तुम्हारा कहना क्या है चाहिए मेरा कहना कुछ नहीं है न्याय चाहिए मुझे राज्य वार्ता न्यूज चैनल राज्यातील विशेष घडामोडीवर कडी नजर आमच्या राज्य वार्ता चॅनल लाईक करा सबस्क्राईब करा व बेल ऐकून क्लिक करा धन्यवाद